असलकम फ्रेंड्स आज मैं आपको लैपटॉप अडाप्टर को कैसे रिपेयर करते हैं उसका तरीका बताऊंगा जो कि नहायत ही इंटरेस्टिंग है ये हमारे पास एक फ़ाल्टी लैपटॉप अडाप्टर है अब हम इसको ऑन करेंगे और इसके जो आउटपुट वोल्टेजेस हैं वो हम मीटर के जरिए चेक करते हैं ये देखें वोल्टेज नहीं आ रहे इसके ऊपर तो अब हम इसको खोलेंगे और इस प्रॉब्लम को हम रेडिकेट करेंगे ये देखें ये हमने इसको खोल लिया है पावर वायर को अनप्लग कर देंगे और इस कार्ड को हम बाहर निकालेंगे ये देखें हमने कार्ड को बाहर निकाल लिया है ये इसकी बैक साइड है अब हम इसके जो डायोड हैं वो हम टेस्ट करेंगे ये ये देखें, बीप ये की आवाज आ रही है इसकी ये देखें ये हमारे पास नए डायोड्स हैं जो कि हम इन फाल्टी डायोड्स की जगह लगा देंगे सबसे पहले हम जो खराब जो डायोड्स हैं उनको हम निकाल लेंगे ये सोल्डरिंग वे की मदद से हम इसका जो सोल्डर है वो हम रिमूव कर देंगे अब नोज प्लायर की मदद से हम ये बाहर निकाल लेंगे दोनों रेक्टिफायर और अब हम इसको मीटर की मदद से टेस्ट करेंगे ये देखें ये दोनों फॉल्टी हैं ये हमने इनको मीटर की मदद से टेस्ट किया है अब इसकी जगह पे हम जो नए डायोड्स हैं वो फिक्स कर देंगे और इसके साथ साथ इसका जो फ्यूज है वो भी हम नया लगा देंगे सोल्डरिंग आयरन की मदद से हम सोल्ड कर रहे हैं अब हम इसको जो क्लीनिंग सॉल्वेंट है उसकी मदद से हम इसको जो कार्ड को हम साफ कर देंगे ये देखें ये हमने कार्ड इसका साफ कर लिया है अब हम मीटर की मदद से इसके आउटपुट वोल्टेज जो हैं वो चेक करेंगे ये देखें वोल्टेज 19.21 आ गए हैं जो कि हमें रिक्वायर हैं इसका मतलब है कि हमारा जो लैपटॉप अडॉप्टर है वो ओके okay कंडीशन में है इफ यू लाइक माय वीडियो लाइक इट एंड सब्सक्राइब माय चैनल थैंक यू